सकते हैं। और वॉल माउंट करने के लिए ये दिया हुआ है, जिसके लिए हमारे पास इसका मैकेनिक भी है, बस उनको हथौड़ी लाना है और बढ़िया दीवार में ठोक देना। लेकिन पुट्टी हुई है जो काफ़ी नई अभी हुई। और ये देखिए 2AAA बैटरी जो हमें अलग से परचेज नहीं करनी पड़ेगी। और ये है उसका रिमोट, जिसमें एक पावर बटन है और वॉल्यूम अप डाउन, बास और ट्रेबल, जिसके द्वारा हम आसानी से एडजस्ट कर सकते हैं। और इसके अंदर और कुछ है, देखो भाई, दवाई तो नहीं है कोरोना की इसके अंदर, मास्क तो नहीं दिया है। और ये ऊपर से निकालते हैं तो नीचे से निकलता है, कुछ इस तरह का इसकी पैकिंग दी हुई है। और इसके अंदर होगा इसका पावर देने के लिए हमारे पास पावर एडाप्टर भी दिया हुआ है, ये वॉल माउंट करने के लिए जो है। और ये है हमारा पावर एडाप्टर।